क्या आपने कभी सोचा है कि फेमस मूवीज के साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं? आइए जानते हैं। सबसे पहले जुरासिक पार्क का सबसे फेमस सीन, जहां रेप्टर्स किचन में आपस में एक दूसरे से कम्युनिकेट कर रहे होते हैं। तो इस साउंड इफेक्ट को बनाने के लिए मेकर्स ने दो कछुए के पास एक माइक लगाकर उनकी आपस में मीटिंग करा दी, यानी कि मूवीज में सुनाई गई रेप्टर्स की ये खतरनाक आवाज असल में कछुओं के प्यार की धुन थी। नेक्स्ट, क्या आप जानते हो कि ज़ॉम्बीज मूवीज में ज़ॉम्बीज बाइट्स इतने ज्यादा रियलिस्टिक क्यों लगते हैं? क्योंकि इस तरह के साउंड इफेक्ट को रियल करने के लिए आर्टिस्ट हकीकत में टमाटर को पकड़कर उसका कत्ले आम कर देते हैं।